दिल से न पूछ के सानिध्य में दिले नादान शायरी महफिल काव्य पाठ और पुस्तक विमोचन का एक कार्यक्रम बहुत ही खूबसूरत हो रहा है। मैं सभी टीम साथियों को और भाई सुजीत जी को बधाई देता हूं और आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद करता हूं कि आप लोगों ने इस मंच के लिए मुझे आमंत्रित किया। और मैं देशपाल देशत भोपाल से हूँ। प्रेम लिखता हूँ तो आपके समक्ष रखता हूँ। एक बार जोरदार तालियां बजा दीजिए आप लोग अपने सम्मान में। युवा पीढ़ी है तो चार पंक्ति, क्योंकि पहले ईश्वर तो वो है जो हमें लिखने का हुनर देता है और दूसरा ईश्वर वही है जो हमारा सुनता है। तो आप हमारे दूसरे ईश्वर हैं। युवा पीढ़ी है तो आपके लिए चार पंक्ति पहले करता हूं कि हाले दिल हमसे बताया न जाएगा, हाले दिल हमसे बताया न जाएगा, कहना था कभी जताया न जाएगा। हाले दिल हमसे बताया न जाएगा, कहना था कभी जताया न जाएगा। तुम समझो इन आँखों की जुबान को, तुम समझो, तुम समझो, तुम समझो इन आँखों की जुबान को, जुबान से कुछ भी सुनाया न जाएगा। और चार पंक्तियां सुनिए कि बिछड़कर भी ना कोई जुदा मिले हैं, बिछड़कर भी ना कोई जुदा मिले हैं, बस सामना हुआ तो बेजुबा मिले हैं। बिछड़कर भी ना जुबा मिले हैं, बस सामना हुआ तो बेजुबा मिले हैं। और मैं इंसान ही रहा वो फरिश्ता बन गया, मैं इंसान ही रहा वो फरिश्ता बन गया, मैं इंसान ही रहा वो फरिश्ता बन गया। मगर किसके हिस्से में खुदा मिले हैं, मगर किसके हिस्से में खुदा मिले हैं। आइए अब एक गजल पेश और आपसे जोड़ने का प्रयास करता हूँ। आशीर्वाद मेरे साथ जुड़े रहिए और तालियां बजाते रहिए कि उसके बगैर अब गुजारा नहीं होगा, उसके बगैर अब गुजारा नहीं होगा। ये सच है, ये सच है, वो कभी हमारा नहीं होगा। उसके बगैर अब गुजारा नहीं होगा, ये सच है, वो कभी हमारा नहीं होगा। किसी के साथ बेबस में गुजारनी है, किसी के साथ बेबस में गुजारनी है। जाए तुमसा कोई प्यारा नहीं होगा, जाए तुमसा कोई प्यारा नहीं होगा। और छोड़ के जाने वाले तू तो कहता था, सुनना कि छोड़ के जाने वाले तू तो कहता था, तुम्हारे बिना कोई दूजा सहारा नहीं होगा, तुम्हारे बिना कोई सहारा नहीं होगा। वो पहले ही पड़ी है पामाल जिंदगी जर्जर सी, पहले ही पड़ी है पामाल जिंदगी, खैर अब और यह गवारा नहीं होगा। और आखिरी बंद है कि तू बिछड़ कर आ भी जाए तो क्या, क्या बात, तू बिछड़ कर आ भी जाए तो क्या। दोस्तों संभाल लेना कि तू बिछड़ कर आ भी जाए तो क्या, ये इश्क अब हमसे दोबारा नहीं होगा। आइए एक और गजल से जुड़ता हूं कि दिन गुजर जाता यह रात होती नहीं। आशीर्वाद दीजिए कि दिन गुजर जाता ये रात होती नहीं, जैसे यूं बादल से बरसात होती नहीं। दिन गुजर जाता यह रात होती नहीं, जैसे यूं बादल से बरसात होती नहीं। और जब से देखी तस्वीर तसव्वुर में कोई, जब से देखी तस्वीर तसव्वुर में कोई, जैसे इश्क की कोई जात होती नहीं, जैसे इश्क की कोई जात होती नहीं। और कर लेते हैं गुफ्तगू ख्वाबों में जिनसे, कर लेते हैं गुफ्तगू ख्वाबों में जिनसे, हूबहू जिनसे ये कोई बात होती नहीं। कर लेते हैं गुफ्तगू ख्वाबों में जिनसे, हूबहू ये जिनसे कोई बात होती नहीं। और वो मिलता मुझे कोई नींद के मानिद, वो मिलता मुझे कोई नींद के मानिद, दुख यह है कि मुलाकात होती नहीं। धन्यवाद साथियों के वो मिलता मुझे कोई नींद के मानिद, और दुख यह है कि मुलाकात होती नहीं। आखिरी बंद है कि दुआ दी माथा टेका और सजदे किए, दुआ दी माथा टेका और सजदे किए, दरमियान देशत के कोई घात होती नहीं। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। धन्यवाद साथियों, बहुत अच्छा सुना है। एक बार तालियां बजा दीजिए आप लोग अपने सम्मान में, बहुत अच्छा सुना है।
और ये आखिरी गजल है, उसके बाद मैं अपना स्थान लूंगा कि पत्थर दिल ही यूं सजा देते हैं, पत्थर दिल ही यूं सजा देते हैं, इश्क की जुबां में कजा देते हैं। पत्थर दिल ही यूं सजा देते हैं, इश्क की जुबां में कजा देते हैं। और मिली थी निगाहें तो खूब दुआ, मिली थी निगाहें तो खूब दुआ, अभी हर सजदे में हया देते हैं। मिली थी निगाहें तो खूब दुआ, अभी हर सजदे में हया देते हैं। टूट कर चाहना और चाह कर टूटना, टूट कर चाहना और चाहकर टूटना, कमजोर जख्मों में रजा देते हैं। और ये आखिरी बंद दोस्तों संभाल लेना, इसके बाद मैं अपना स्थान ग्रहण लूंगा कि टूट कर चाहना और चाहकर टूटना, कमजोर जख्मों में रजा देते हैं। और कितनी शिद्दत से भी चाह लो दोस्तों संभाल लेना कि कितनी शिद्दत से भी चाह लो, लोग हालत मजा लेते हैं। अब आते भी धन्यवाद।